हम सभी की लाइफ की कोई ना कोई एक ड्रीम बाइक जरूर होती है, जो कि हम में से कुछ लोगों को अपनी लाइफ में अपनी ड्रीम बाइक मिल जाती है या फिर हम उसे खरीद लेते हैं। लेकिन हम में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी ड्रीम बाइक सिर्फ एक ड्रीम बनकर ही रह जाती हैं। वैसे तो इंडिया में कई सारी बाइक्स पॉपुलर हैं, लेकिन आज हम बात करेंगे रॉयल इनफील्ड की, जो कि पूरे भारत में अपने लुक और पावर की वजह से तहलका मचाए हुए हैं। इसलिए हो सकता है कि आप में से भी कई लोगों की ये ड्रीम बाइक हो। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप देख रहे हैं एसएसएन मीडिया। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बुलेट बाइक का इंजन इतना आवाज क्यों करता है। बुलेट बाइक के इंजन की आवाज को जानने से पहले बाइक्स के इंजन के बारे में जानना होगा। दरअसल सभी बाइक्स में 3 तरह के इंजन्स का इस्तेमाल किया जाता है। पहला है स्क्वायर इंजन। इसमें पिस्टन की लेंथ और सिलेंडर का डायमीटर इक्वल होता है। दूसरा है ओवर स्क्वायर इंजन। इसमें सिलेंडर का डायमीटर पिस्टन रोड की लेंथ की तुलना में ज्यादा होता है, जिसकी वजह से इसमें पिस्टन का मूवमेंट भी काफी फास्ट होता है, जिसके चलते इसमें आरपीएम और पावर दोनों ज्यादा जनरेट होता है। और तीसरा है अंडर स्क्वायर इंजन। इसमें सिलेंडर का डायमीटर पिस्टन की रोड की लेंथ की तुलना में कम होती है, जिसकी वजह से इस इंजन में पिस्टन का मूवमेंट थोड़ा स्लो होता है। और जब इस तरह के इंजन अपने अंदर के गैसों को साइलेंसर के जरिए बाहर निकालता है तो इसकी इंटेंसिटी काफी ज्यादा हाई हो जाती है, जिससे इस तरह के इंजन काफी ज्यादा आवाज करते हैं। और यही वो इंजन है जो बुलेट में लगा होता है, क्योंकि इसमें पिस्टन स्लो स्पीड के साथ चलती है, लेकिन पूरे ही पावर के साथ एक्स्ट्रा गैसेस को अपने अंदर से बाहर धकेलता है, जिससे हमें बुलेट के साइलेंसर से काफी तेज आवाज सुनने को मिलती है। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि बुलेट बाइक इतनी तेज आवाज क्यों करती है। मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो एसएसएन मीडिया चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।